हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून, गुड नाइट, व्हाटएवर इट मे बी, बट यस, आज मैं एक अनबॉक्सिंग वीडियो करने वाला हूँ। किस चीज़ का? उसका नाम है मैग्नेटिक व्हीलॉक चेस्ट बॉडी माउंट। मैंने ऑर्डर एक दिन पहले किया था और आज मेरे पास वो आ गया है। ये आपके सामने मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और क्या कुछ उसमें है मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये चीज़ है, इफ यू कैन जूम इट। और ये कैसे हेल्पफुल रहेगा व्लॉगिंग में या मोटो ब्लॉगिंग में, कैसे हेल्पफुल रहेगा, ये सब चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ मैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट इट नाउ। अनबॉक्सिंग। ट्राई टू कट दिस नाइसर वे। ये पैकेज खुला और ये इधर है। इसको मैं बाजू में रख देता हूँ, अभी तो किसी काम का नहीं है। अगर रिटर्न देना है तो देखते हैं कैसे क्या करना है। ओके, लेट्स ट्राई टू अनबॉक्स इट प्रॉपरली। आई थिंक आई हैव टू कट इट फ्रॉम हियर। Sure if I am cutting correctly. ओके, तो ये खुल चुका है और इसके अंदर ये है और यंत्रालय का एक स्टिकर भी दिया हुआ है। कीपिंग दिस आउटसाइड ऑफ द फ्रेम। इसको भी बाजू रख देते हैं, बाद में किधर चिपकाने तो चिपका सकते हैं। इसमें ये आ रहा है, ये हाथ से पकड़ने के लिए यूज़ होता है। ये इसका यूज़ हाथ से पकड़ने के लिए भी होगा और ये गले में भी डाल सकते हैं। और कैसे यूज़ करेंगे बाद में दिखा दूँगा मैं आपको, ठीक है? तो अभी के लिए यहाँ पे रख देता हूँ चाकू बाजू में। इसमें मेन चीज़ है, ये बाद में फोड़ने के काम आएगा। फटाक फटाक फटाक, ये पूरा टाइम पास होता है इससे। ओके, सो ये मेन चीज़ है। वेट में हल्का है, इट इज़ नॉट टू हैवी एंड दैट इज़ गुड एक्चुअली। तो मैं इसको खोल के देखता हूँ, मेरे लिए भी पहली टाइम बार है। कितना वेट, कितना इसका मैग्नेट का फोर्स है, ये जरा ज़्यादा ही फोर्स है। लेकिन गुड थिंग इज़ दैट आओ, सो दिस इज़ अ बेस प्लेट। ओके, एंड दिस इज़ वन अडाप्टर, इट सीम्स। ओके, दिस इज़ वन अडाप्टर। सो मैग्नेट का फोर्स अच्छा है, दैट इज़ गुड थिंग। एक ये अडाप्टर है, इधर रख देता हूँ, और ये एक अडाप्टर है। तो इसके साथ एक स्क्रू भी मिल रहा है। क्वालिटी इसका अच्छा है, क्वालिटी अच्छा है, ये मटेरियल अच्छा है, गुड वन। सो अभी ये यूज़ कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ सेकंड्स में। वेलकम बैक दोस्तों। तो मैंने ये जो कॉर्ड है गले में डाल दिया है और यहाँ से देखेंगे तो इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। ये ऊपर लेना है तो ये नीचे लेके ऊपर आ जाएगा, और अगर नीचे लेना है तो ये दबा के ऊपर लो और ये नीचे आ जाएगा। तो मुझे चाहिए ये पोजीशन चाहिए, तो मैं अपना ये दबा के ऊपर ले लूँगा और ये मेरी पोजीशन आ जाएगी। आई एम गुड विद दिस। नाउ ऑन अदर हैंड, ये मेरा DJI का ऑस्मो एक्शन कैमरा है। इसकी साइड में आप कंफ्यूज ना होइए, यहाँ पे मैंने स्पेस लगाया है क्योंकि साउंड जो मोटरसाइकिल पे जब राइड करते हैं तो एयर साउंड आता है, तो इसके लिए मैंने स्पंज लगाया है। तो दैट इज़ माय R&D, डोंट वरी अबाउट दैट। तो मैंने इसको यहाँ पे माउंट कर दिया इस अडाप्टर पे, और अभी मैं इसको कैसे इस पे लगाते हैं, इजीली कैसे लगाते हैं उसका डेमो दिखाऊंगा। ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है, बेस प्लेट यहाँ पे है, और ये जस्ट हो गया। आई एम गुड टू राइड। अभी क्या होता है, हम चिन पे लगाते हैं तो रिकॉर्डिंग हो रहा है नहीं हो रहा है हम देख नहीं सकते, लेकिन इसमें जस्ट डू इट, और निकालना है निकाल के इन हैंड बंद करो, रिकॉर्ड करो, कुछ भी करो। इट्स वेरी हेल्पफुल। अदर थिंग, इट्स इजियर इन अदर वेज एज वेल। अभी ये सपोज मेरी बाइक का डिक्की है या तो माई बाइक की विंडशील्ड है, ये वो कैमरा में आ रहा है, ठीक है, और ये मैं इधर बैठा रहूँगा और ये इधर लगा रहेगा। तो मेरे को सामने का शॉट लेना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ का शॉट चालू है, मैंने निकाला, कैमरा बंद किया, ये निकाला और क्या किया, सामने का शॉट लेने के लिए मैं यहाँ पे जाऊँगा, डन।
रिकॉर्डिंग चालू, मेरा सामने का शॉट आ रहा है। इट्स वेरी यूजफुल। अदरवाइज क्या होता है कि हमको यहाँ से स्क्रू निकालो, गाड़ी रुकाओ, स्क्रू निकालो, फिर यहाँ पे लो, सामने को स्क्रू लगाओ और फिर देखो बराबर से आ रहा है, सब आ रहा है, और उसके बाद गाड़ी चालू। यहाँ पे क्या, जस्ट गाड़ी रुकाओ, निकालो, लगाओ, रिकॉर्डिंग ऑन करो, लेट्स इट ओवर। और बहुत यूजफुल है, आई रियली लाइक इट। और मैं कल हो सके तो एक दूसरा वीडियो डालूंगा इस पर, रिकॉर्डिंग कैसी होती है, कितना इजियर जाता है वगैरह वगैरह दिखाने के लिए। आई होप यू लाइक दिस। और अगर आपको ऑर्डर करना है तो मैं लिंक दे दूंगा अमेजोन से, या तो आप भी सर्च कर सकते हो। द डिटेल्स आई विल बी गिविंग इन द लिंक। ओके, सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो और आपको पसंद आ गया होगा ये वीडियो, तो प्लीज़ लाइक कर देना। और ऐसी इस तरह के अदर गैजेट्स देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक यू, हैव अ नाइस टाइम, एंजॉय, बाय एंड टेक केयर।